अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ फजर्स माम विद अनदर वीडियो। और आपके साथ ये वीडियो शेयर करने लगी हूँ जो स्नो स्टॉर्म की वार्निंग चल रही थी फोरकास्ट में, और बहुत सारी स्टेट में थी। उसका एक दिन पहले संडे को बेसिकली स्टॉर्म की वार्निंग थी, और सैटरडे नाइट जो है ना जॉब से मैंने आने के बाद जो है ना बाहर से क्लीनिंग शुरू की। बच्चों के टॉयज़ वगैरह सारे जो है ना उनको एक साइड पे कर दिया। और क्योंकि अब देखना ये था कि जो एक्सपेक्टेशन है उसके हिसाब से ही सब कुछ होता है, उससे ज़्यादा हो जाता है या कम। तो सारे घर का ट्रैश निकाल के एक ट्रैश कैन में डाल के उसको मैंने बाहर बैकयार्ड में रख दिया। और एक ख़ाली ट्रैश कैन जो है ना वो मैं हमेशा ये डोर के सामने रख लेती हूँ, ताकि डोर खोल के ना अंदर से आसानी से हम ट्रैश वगैरह जो है ना फेंक सकें। ये कुछ हमारे पास ना प्लास्टिक के वो बड़े पेपर रैप वगैरह पड़े हुए थे, जो रखे तो इसलिए थे कि गाड़ियों पे या ड्राइववे जो है ना उस पर डाल देंगे और देखेंगे कि इससे कोई फ़ायदा भी होता है कि नहीं। लेकिन हवा चल रही थी तेज़, जिसकी वजह से ना कोई इतना ज़्यादा गाड़ियों पे हम डाल रहे थे। इनकी मेजरमेंट नहीं थी ठीक, जिसकी वजह से वो बार बार उड़ भी रहे थे। लेकिन हमने जो गाड़ियों की स्क्रीन्स है ना वो इनसे कवर कर दी। और उसके बाद ये जो रॉक साल्ट है ना ये सारा गाड़ियों के इर्द गिर्द अपनी वॉकवे पे ड्राइवे पे मैक्सिमम जितना हो सका हमने डाल दिया। तो इससे ये है कि थोड़ी सी बचत हो जाती है, इतनी जल्दी जो है ना स्नो जो है वो फ्रीज़ नहीं हो जाती, तो अच्छा से जो क्लीनिंग करने में ना आसानी रहती है। उसके बाद ये जो पेपर से प्लास्टिक के ये हमने जो ना ड्राइवे वगैरह पे भी डाल दिए। और ये है कि नेक्स्ट डे क्लीनिंग में थोड़ी सी जो है ना आसानी हो गई थी हमें। सारे शवल्स और ब्रश वगैरह भी ला के डोर के पास रख दिए थे, ताकि सुबह फिर जिस बंदे ने क्लीनिंग करनी हो उसके लिए आसानी हो। सुबह उठी थी जब मैं फजर के टाइम, तो उस वक्त ही 3 से 4 इंच तक स्नो हो चुकी थी। फिर मैंने बच्चों को आवाज़ दी, क्योंकि नेबर्स में बच्चे वगैरह बाहर निकले हुए थे। तो फजर और असदुल्ला भी बग़ैर ब्रेकफास्ट किए जो है ना सबसे पहले इनको रेडी किया। और हमारे पास स्नो बूट्स नहीं थे। बच्चों को जो रेगुलर शूज़ वगैरह पहना के लंबी सॉक्स जो है ना उनको मैंने क्लिंग रैप जो होता है ना प्लास्टिक रैप, उससे मैंने इनके पाँव और उनकी लेग्स कवर कर दी थी। और ग्लव्स पहना के ना ऊपर जो डिस्पोजेबल ग्लव्स है ना वो पहना दिए थे, ताकि ग्लव्स इनके ना गीले ना हो। तो ये वाला ट्रिक जो है ना ये तो अच्छा खासा काम जो है ना आ गया। फ़जर की फ्रेंड भी बाहर थी, और मेरा ख़्याल है फ़जर ने तो मैक्सिमम कोई 15 से 20 मिनट बाहर रुकी होगी, उसके बाद वापस आ गई। लेकिन असदुल्ला जो है ना वो अकेला काफ़ी देर बाहर जो है ना वो खेलता रहा था स्नो में। हमारा ये जो नेबर्स है साथ वाला, इसके पास ये स्नो ब्लोअर मशीन है थी, लेकिन पता नहीं इसने क्या किया, 2 बार इसने निकाली है बाहर, लेकिन थोड़ा सा बस साफ़ करके फिर अंदर चला जाता था। पता नहीं अब ये थक जाता था या कोई इसकी बैटरी कोई चार्जिंग कुछ ऐसा प्रॉब्लम था। तो जो है ना साइड वॉक इसने साफ़ कर दी थी। और उसके बाद जो है ना अभी तक हमारी स्ट्रीट्स वगैरह में तो कोई गाड़ियाँ शाड़ियाँ ट्रक वगैरह क्लीनिंग के लिए नहीं आए थे। तो सारी जो क्लीनिंग है ना वो आपको ख़ुद ही करनी थी अपनी गाड़ियों के इर्द गिर्द और अपना वॉकवे बनाने के लिए। तो मुझे तो बच्चों को स्कूल्स तो छुट्टियां हैं अभी, इसलिए मुझे कोई इतनी जल्दी ज़रूरत भी नहीं है गाड़ी यूज़ भी नहीं करनी, इसलिए मेरी तो जब तक खड़ी रहे कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन एक गाड़ी जो है ना और ड्राइव उसको क्लीन अप करना ज़रूरी था, क्योंकि अल्लाह ना करे सम टाइम्स अब्दुल्ला को कभी भी जाना पड़ता है हॉस्पिटल, और किसी भी इमरजेंसी के लिए एटलीस्ट एक गाड़ी जो है ना वो क्लियर होनी चाहिए थी। बच्चे बाहर थे, मैंने सबके लिए ब्रेकफास्ट तैयार किया, ऑमलेट, उसके साथ हैश ब्राउन पैनकेक बनाए, चाय, और एज़ यूजुअल मैं आ गई बाय स्नो में अपनी ये पिक्चर्स लेने के लिए। उमर की पूरी कोशिश थी और पूरी कोशिश कर रहा था कि अंदर से मैं जो है ना बाहर आऊँ, लेकिन उमर को और अब्दुल्ला को तो बिल्कुल भी नहीं निकाला। और यहाँ पे भाई ने शुरू कर दी थी क्लीनिंग। और क्योंकि आप साथ साथ कर लें तो इजी हो जाता है, उसके बाद करनी तो आपको ही पड़ेगी, लेकिन वो टाइम टेकिंग ज़्यादा और मुश्किल हो जाता है। तो जो हमने वो रैप प्लास्टिक रैप बिछाए थे ना उनसे ये था कि थोड़ा सा जो है ना लग रहा था कि कुछ थोड़ा सा फ़ायदा हुआ है कि आप उसको खींचते हैं तो तकरीबन एक बंदे के गुज़रने के लिए जो है ना वो रास्ता साफ़ नज़र आ जाता है। ये वीडियो है तकरीबन 4-5 बजे तक की। उसके बाद से 2-3 बार जो है ना सारा रास्ता बनाने के बावजूद स्लीट जो है वो मुसलसल हो रही है, उसकी वजह से 1-2 बार दोबारा साफ़ किया है।
और अब जो है ना नेक्स्ट देखते हैं कि कल क्या होता है। तो ये थी जी संडे का दिन। आपसे मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय, टाटा एंड सी यू लेटर।